नमस्कार दोस्तों। गांव के एक किनारे पर शिवराम नाम का एक बूढ़ा किसान रहता था। उम्र लगभग 70 के पार पहुंच चुकी थी, मगर आज भी उसकी आंखों में एक सपना चमकता था, अपनी छोटी सी जमीन को सोने की तरह उपजाऊ बनाना। शिवराम का बेटा मदन पढ़ाई में तेज था। उसने शहर जाकर नौकरी कर ली। घर में सिर्फ शिवराम और उसकी बूढ़ी पत्नी गौरी रह गईं। बेटे ने कई बार कहा, बाबा, अब खेती में क्या रखा है? जमीन बेच दीजिए, मैं आपको शहर बुला लेता हूं। लेकिन शिवराम हर बार मुस्कुराकर यही जवाब देता, बेटा, धरती माँ को बेचा नहीं जाता। ये जमीन ही तो हमारी पहचान है। एक नई शुरुआत। गांव में कई किसान खेती छोड़कर मजदूरी करने लगे थे। बारिश कम होती थी और खेत सूख जाते थे, मगर शिवराम ने हार नहीं मानी। वो रोज सुबह 4 बजे उठकर खेत में काम करने जाता। उसकी मेहनत देखकर गांव के लोग हंसते। अरे बूढ़े, अब तुम्हारे बस की बात नहीं, ये जमाना बदल गया है। लेकिन शिवराम चुपचाप अपनी कुदाल उठाकर खेत में मेहनत करता रहता। संघर्ष। एक दिन गांव में सरकारी अधिकारी आए और किसानों को ड्रिप इरिगेशन यानी टपक सिंचाई और नए बीजों के बारे में समझाने लगे। सब किसान मजाक उड़ाकर चले गए, लेकिन शिवराम चुपचाप बैठा रहा और सब ध्यान से सुनता रहा। उसने घर आकर गौरी से कहा, गौरी, अगर मैं ये नया तरीका अपनाऊं तो शायद हमारी जमीन फिर से हरी भरी हो जाएगी। गौरी ने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारी मेहनत में हमेशा बरकत रही है, करो जैसा ठीक लगे। शिवराम ने अपने पुराने गहने बेचकर सिंचाई का नया सिस्टम लगवाया। दिन रात मेहनत की। कभी हाथ में छाले पड़ गए, कभी बारिश ने धोखा दिया, लेकिन उसकी हिम्मत कभी टूटी नहीं। धीरे धीरे खेत हरा होने लगा। मक्का, गेहूं और सब्जियां झूम झूम कर लहराने लगीं। गांव वाले हैरान रह गए। जो लोग उसका मजाक उड़ाते थे, वही अब उसके पास सलाह लेने आने लगे। सफलता। 1 साल बाद शिवराम की फसल पूरे गांव में सबसे अच्छी निकली। उसने गांव के गरीब बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसे दिए। गांव वालों को मुफ्त में बीज और पौधे बांटे। उसका बेटा मदन छुट्टियों में गांव आया और खेत देखकर दंग रह गया। उसने भावुक होकर कहा, बाबा, आप सही कहते थे, जमीन बेची नहीं जाती, संभाली जाती है। शिवराम ने मुस्कुराकर आकाश की ओर देखा और बोला, ये आखिरी सपना था मेरा कि मेरी धरती फिर से हरी हो जाए। अब मैं चैन से सो सकता हूँ। सीख। मेहनत और लगन से नामुमकिन भी मुमकिन बनता है। कभी भी अपनी जड़ों और धरती माँ को मत भूलो।